अभी एक पार्टी में जाने का प्लान था बट अभी बारिश स्टार्ट हो गई है, सो पार्टी कैंसिल हो गया है। आप बैक साइड में एक साउंड सुन रहे होगे, टन टन टन। यहाँ पे बहुत चर्चेज है यहाँ पे, बट यहाँ पे बहुत ही ब्यूटीफुल चर्च है जिसका म्यूज़िक आप सुन रहे होगे पीछे से, टन टन की वॉल्यूम इज़ वेरी गुड ना। बहुत तेज़ बारिश हो रही है। हम एक छोटे से बार में बैठे हुए इस टाइम। बाहर पार्टी करना तो आज कैंसिल हो गया, तो आज हम यहीं छोटा सा पार्टी कर रहे हैं यहाँ पे। बाकी सब ठीक है।